वायुमंडल, एटमॉस्फेयर, एटमॉस्फेयर। नेक्स्ट शब्द है जलवायु, क्लाइमेट, क्लाइमेट। अगला शब्द है वातावरण, इन्वायरमेंट, इन्वायरमेंट। नेक्स्ट है मौसम, वेदर, वेदर। नेक्स्ट शब्द है पतझड़, ऑटम, ऑटम। नेक्स्ट है सूखा, ड्रॉट, ड्रॉट। नेक्स्ट शब्द है वर्षा, बारिश या बरसात, रेनी सीजन, रेनी सीजन। अगला शब्द है बसंत, स्प्रिंग, स्प्रिंग। नेक्स्ट शब्द है सर्दी, विंटर, विंटर। और लास्ट शब्द है गर्मी, समर, समर।